जंगल में एक मगरूर हाथी जोर जोर से चलता जा रहा था। रास्ते में आने वाले हर जानवर को डराकर भगा रहा था। अचानक एक छोटी सी चौंटी ने इसे रोका और कहा, अपनी ताकत पर इतना गुरूर ना करो, वक्त सब कुछ बदल सकता है। हाथी हंसा और आगे बढ़ गया, लेकिन अगले दिन वो दलदल में फंस गया। सब जानवर छप गए, मगर वही छोटी चौंटी अपने साथियों के साथ आई और मिलकर हाथी को बचा लिया। हाथी शर्मिंदा हुआ और समझ गया कि कभी किसी को कमजोर ना समझो, क्योंकि असल ताकत